इस वक्त हम सोराब गोट मंडी में मौजूद हैं और आप देख सकते हैं वीआईपी टेंट्स की जानिब हम आपको दिखा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मिर्ज़ा अली बेग है और आप देख रहे हैं प्रोफेसर भाईजान। एक बार फिर सोराब गोट मंडी में मौजूद हैं। बख्श डेयरी एंड कैटल फार्म मेरे पीछे बैक साइड पर मौजूद है और हम आज जो है आपको दिखाएंगे सोराब गोट मंडी में बारिशों के बाद जो हाल हुआ है और यहाँ पर आया जो है ख़रीदारी हो सकती है नहीं, या कोई फॉर्म्स या कोई दुकानदार यहाँ पर जो मवेशी हैं इस वक्त जो मौजूद हैं भी या नहीं। तो चलते हैं अंदर की जानिब और देखते हैं यहाँ पर सोराब गोट मंडी। बख्श डेयरी एंड कैटल फार्म है और यहाँ पर जो है अभी ये ओपन है। जैसे कि जो है एक आम तासुर है कि सोराब गोट मंडी बारिश होती है तो बंद हो जाती है, मगर यहाँ पर हम देख सकते हैं ये डेयरी फार्म है जो खुला हुआ है और यहाँ पर जानवर भी मौजूद हैं। अभी हम मज़ीद भी यहाँ पर देखेंगे और देखते हैं कि यहाँ पर जानवरों की सेफ्टी के हवाले से क्या कुछ इंतज़ामात किए गए हैं और आप यहाँ पर आ सकते हैं नहीं, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। देखें जानवर यहाँ पर जो है खुले हुए हैं और बहुत खूबसूरत जो है मुख्तलिफ जानवर हैं। हम जानवर भी दिखाएंगे और कोशिश करेंगे कि यहाँ पर जो बख्श डेयरी एंड कैटल फार्म है उनकी इंतज़ामिया से यहाँ पर बात करें ताकि जो एक तासुर है उसको यहाँ पर जो है ख़त्म किया जाए और लोग जो ख़रीदार अपने घरों पर मौजूद हैं वो घरों से निकल कर सोराब गोट मंडी का रुख करें और जो कुर्बानी के जानवरों की ख़रीदारी है उसको दोबारा से करना शुरू करें। हम बख्श डेयरी एंड कैटल फार्म में यहाँ पर मौजूद हैं और आपको दिखा रहे हैं बख्श डेयरी एंड कैटल फार्म। ये आप देख सकते हैं जानवर यहाँ पर इस वक्त काफ़ी ज़्यादा जानवर मौजूद हैं। मज़ीद आगे भी बढ़ते हैं, कुछ देखते हैं जानवर। यहाँ पर मज़ीद जानवर आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर मुकम्मल, आप यहाँ पर जो है इंतज़ामिया भी देख सकते हैं, इनकी मुकम्मल इंतज़ामिया भी यहाँ पर मौजूद है। ये देखिए इंतज़ामिया यहाँ पर मौजूद है। हम बात भी करेंगे इंतज़ामिया से ताकि जो है यहाँ पर सोराब गोट मंडी में मुख्तलिफ़ कैटल फार्म्स और मुख्तलिफ़ मवेशी मुख्तलिफ़ व्यापारी के जो मैसेजेस हैं वो आप तक कन्वे हो सकें और आप अपने घरों से निकल कर यहाँ पर ख़रीदारी का जो सिलसिला आपने 2 दिन से रोका हुआ है वो रुक सके, थम सके और ख़रीदारी का सिलसिला दोबारा से बहाल हो सके। हमारे आने का मकसद सिर्फ ये है ताकि सोराब गोट मंडी में ख़रीदार दोबारा से रुख करें। रास्ते बहाल हो चुके हैं, ये भी आपको मैं बताते चलूँ, रास्ते बहाल हो चुके हैं और आप अपने घरों से निकल कर आसानी चंद मिनटों में आ सकते हैं। यहाँ पर बख्श डेयरी एंड कैटल फार्म की इंतज़ामिया भी हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम जानना चाहूँ? मोहम्मद अरशद। मोहम्मद अरशद, आप बख्श डेयरी एंड कैटल फार्म में होते हैं। पिछले 2 दिन से बारिश का सिलसिला जारी है तो ख़रीदार तो नहीं आ रहे यहाँ पर, क्या कुछ इंतज़ामात किए हैं ताकि ख़रीदार मुतमईन हो सकें और यहाँ पर ख़रीदारी का सिलसिला दोबारा बहाल हो सके? सर पहले नंबर पे तो बात ये है कि बारिशें तो होती रहती हैं, घरों पे भी होती हैं जी, तो घर बंदा छोड़ के तो नहीं चला जाता। सही बात, सही है ना। ये हमारा डेयरी फार्म है, डेयरी फार्म में बारिश होती है तो इसका ये तो नहीं मकसद कि हम इसके काम बंद कर दें। अभी मैंने देखा पीछे काफ़ी डेयरी फार्म जो है बंद हैं और ये भी कहा जा रहा है कि कुछ जगहों पर जानवर जो है वापसी भी लेके जा रहे हैं। ऐसा कोई सिलसिला है? नहीं सर, वापसी कहाँ लेके जाएंगे, जब फार्म से इधर आ गए तो वापसी कहाँ लेके जाएंगे। अच्छा, यहाँ पर जो है जानवरों की हिफाजत के लिए क्या कुछ इंतजामात किए हुए हैं ताकि? बालू मिट्टी डलवाई हुई है जानवर की सेफ्टी के लिए, जो है ना उनको मसाला वगैरह देते हैं, बस खत्म। अच्छा, कितनी कीमत से लेके बख्श डेयरी फार्म में कितनी कीमत तक के जानवर मौजूद हैं? 1.5-2 लाख रुपए से लेके 8-10 लाख रुपए तक होता है। खरीदारी हो रही है? वैसे बारिशों से पहले सही सिलसिला सही चल रहा है? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह खरीदारी हो रही है। खूबसूरत तरीन जो है जानवर यहाँ पर मौजूद हैं और ये आप देख सकते हैं ब्राउन रंग का जानवर है, ये वाइट रंग के। अच्छा, यहाँ पर सोराब गोट मंडी में एंजॉय कर रहे हैं, जानवर वगैरह देख कर आप लोग एंजॉय कर रहे हैं? जी, बहुत मज़ा आ रहा है। मज़ा आ रहा है यहाँ बहुत ज़्यादा। यहाँ पर जो है कितने बड़े बड़े कौन कौन से फॉर्म्स आप घूम चुकी हैं? अभी तो आए हैं घर से। अभी आए हैं जी। क्या नस्ल है इसकी? नुकरा है जी, चोलिस्तानी। ये आप देख सकते हैं ये तकरीबन जो है काफ़ी चोलिस्तानी जानवर यहाँ पर। इसकी क्या कीमत है भाई? इसके 25 लाख रुपए। 25 लाख रुपए डिमांड है आपकी? जी।
कौन सी नस्ल है? चोलिस्तानी नुकरा है चोलिस्तानी। ये 4 दांत जी, 4 दांत बछड़ा। जी। 4 दांत चोलिस्तानी आप देख सकते हैं यहाँ पर। ये भी चोलिस्तानी है? जी, चोलिस्तानी नुकरा ये। अच्छा, इसके कितने हैं? इसके 20 लाख रुपये। 20 लाख रुपए। 4 दांत ही है? जी, 4 दांत। 4 दांत ये आप देख सकते हैं। ये चोलिस्तानी जानवर बहुत खूबसूरत हैं। मैं आपको मज़ीद जो है थोड़ा सा इसको और दिखा दूं। 25 लाख रुपए इसके बताए जा रहे हैं। 4 दांत बछड़ा और इसके 20 लाख रुपए बताए जा रहे हैं। मज़ीद जानवर हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तमाम तर जानवर यहाँ पर बख्श डेयरी फार्म में इस वक्त मौजूद हैं। इसी तरीके से मज़ीद फॉर्म्स भी हम विज़िट करेंगे, मज़ीद जगहों पे भी आपको दिखाएंगे। सोराब गोट मंडी आपको दिखाना जो है यहाँ पर शुरू किया हमने, और यहाँ पर मज़ीद जानवर हम आपको दिखाएंगे कि सोराब गोट मंडी में इस वक्त जानवर कितने हैं और बारिशों के बाद क्या सिलसिला है सोराब गोट मंडी का। आप चाहें तो जो है सोराब गोट मंडी आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अब रास्ते काफ़ी हद तक क्लियर हो चुके हैं और हम मज़ीद आपको वीडियोस दिखाने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ बंदे रहने का। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमें देखते रहिएगा। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर भाईजान देखने का। अल्लाह हाफ़िज़।